हेल्थ यूज करना। तो सेकंड है हमारे पास वाटर, और नेक्स्ट हमारे पास जो भी है इससे हम पानी ऐड कर देते हैं यहाँ पे। एंड नेक्स्ट हमारे पास कंटेनर, पुराने बर्तन में बना के हमारे पास है क्लियर ब्लू एंड गोगली आइस, साथ में थोड़ी सी मिक्सिंग टूल्स, स्टिक और एक हाथ। तो स्टार्ट करते हैं बनाना। सबसे पहले ये है एक्टिवेटर पाउडर, इसे थोड़ा सा कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा इसको हम लेंगे, इससे पानी निकालेंगे। तो इतना पानी आपको निकालना है, थोड़ा पानी से निकाल लेना है, जितना हो जाए उतना पानी निकाल लो, वरना तो बनेगा ही नहीं। मैंने और पानी ले लिया है, इसमें और ऐड करेंगे। देखो मैं आपको दिखा रही थी कितना ऐड करना है। आगे आ गया और एंड थोड़ा सा और लेंगे हम, ये क्वांटिटी हो जाए। तो देखो इसमें बहुत टाइम लगेगा। तो अब पूरा नहीं डालना, थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा नहीं डालना। मैंने थोड़ा सा ही डाला है। मिक्स करना चाहिए। और एक मिक्सिंग टूल, यहाँ पे मैंने एक स्टिक लिया है मिक्सिंग के लिए, अच्छे से मिक्स कर लेता है। अभी मिक्स करके आपको मिलती हूँ।